हम लोग जहाँ तुमने कहा था। मुझे एक कार की तलाश है। कार? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? समंदर में शिप होती है, कार नहीं। जैसा तुम्हें लगता है, मुझे नहीं। लेकिन ब्रेकिंग न्यूज ये है कि यहाँ तुम्हारे और मेरे सिवा कोई नहीं। तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? चवन्नी ढूंढ रहा हूँ। तुम्हें कोई तकलीफ? तकलीफ तुम्हें होगी अगर तुम घूमकर यहाँ से वापस नहीं गए तो। अगर नहीं गया तो क्या कर लोगे? ठीक है, जा रहा हूँ। तीसरी आंख मत खोलो। बाल बचे। सॉरी दोस्त, लगता है हमारा सफर यही भी एंड। सुना बड़े